दोस्तों, अगर आप खांसी नज़ला जुकाम से परेशान हैं और आपने दुनिया भर की दवाइयाँ दुनिया भर की दवाइयाँ खा ली, कोई आराम नहीं मिल रहा है या गले में दर्द रहता है, डस्ट एलर्जी है, तो आप घर पे ही 2 गिलास पानी को अच्छे से उबालिए। जब 2 गिलास पानी उबलते उबलते 1 गिलास पानी बच जाए तो उसको 1 गिलास में कर लीजिए और एक नींबू का रस निचोड़िए। उसमें पूरे एक नींबू का रस निचोड़ना है और उसको गरम गरम फूंक मार के पीना है, गरम गरम चाय की तरह। उसे पीने के बाद में कपड़ा ओढ़ के ले जाइए, आध घंटा पसीना आएगा, आपको देखेंगे आपको तुरंत ही रिजल्ट मिल जाएगा नज़ला खांसी जुकाम में और जो गले में दिक्कत होती है। और यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाए। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें।